हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल मैट्रिक में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम दिखाने जा रहे हैं आपको कि सभी ग्रुप डी वाले खुशियां मना रहे हैं। जैसा जैसा उन लोग का डीबी और मेडिकल के बाद पैनल लिस्ट ज्वाइनिंग आते जा रहा है, सभी लोग खुशियां मना रहे हैं। दोस्तों, बहुत ही खुशी की बात भी है दोस्तों जिनका आ रहा है, तो उन्हीं की ज़ुबान से हम सुनाने वाले हैं वो क्या कह रहे हैं। आप लोग भी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा। अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों, आज हम उनके ज़ुबान से जो बातें कह रहे हैं वही आप लोग को सुनाने जा रहे हैं। और क्यों ना वो बोले दोस्तों, वेतन भी मिल रहा है 26,000। तो चलिए आप लोग को हम सुना रहे हैं उनकी ज़ुबान। ग्रुप डी को निकाल के सपने सजाए हैं, सपना भी अब ग्रुप डी है, हकीकत भी ग्रुप डी है। बस एक ग्रुप डी अब तो दिल में बसाए हैं। ग्रुप डी अब तो है सपना, एलपी नहीं चाहिए। बस एक ग्रुप डी निकाल पाए हैं, सपना भी तो ग्रुप डी है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।